There are many things which we come across in our day-to-day life, yet we miss out the insight of it. और उनमें से एक है हमारे देश का करेंसी नोट। क्या आपने कभी नोट के बैक साइड में कितने लैंग्वेजेस में लिखा हुआ होता है ये कभी काउंट किया है? या फिर नोट के सीरीज का फॉन्ट साइज बड़े से छोटा होता है या छोटे से बड़ा, इस पे गौर किया है? और इसके अलावा जो विजुअली इम्पेयर्ड है उनको कैसे पता चलता है नोट का डिनोमिनेशन, और कौन से नोट के पीछे कौन सा मोटिव है? शुरू करने से पहले आप जल्दी से अपने पर्स या वॉलेट से जो भी करेंसी नोट अवेलेबल है वो अपने साथ रखें, और अगर नहीं है तो किसी से बोरो कर ले। Hi there, I'm Madhumita and welcome to my channel Inside. And let's check out the notes in descending order of denomination. The first denomination of note is rupees 2000. जो फ्लोरल डिजाइन आप देख रहे हैं, well, when you hold the note against the light, numeral 2000 can be seen. The latent image is visible only when the note is held horizontally at the eye level. Security thread with inscriptions Bharat and RBI can be seen when the note is held against the light, and the color of the thread changes from green to blue when the note is tilted. Color changing ink is used in the denomination 2500 and 200. It's green when the note is held flat but would change to blue when held at an angle. There is a feature for the convenience of blind people where they can touch and feel and understand the denomination of a particular banknote. 7 angular bleed lines on the left and the right side of the banknote and horizontal rectangle with micro text. Ashok Stam logo on the right, promise clause signed by the RBI governor along with the RBI logo, and the watermark of Mahatma Gandhi's image and the numeral 2000 on the right side. The numeral panel on the top left and the bottom right with the font in ascending size from left to right. The year of printing, Swachh Bharat logo along with the slogan, and the language panel with 15 different languages excluding Hindi and English. मोटिफ ऑफ मंगलयान, ये रिप्रेजेंट करता है भारत का पहला इंटर प्लैनेटरी मिशन। वेल, इंडिया इज द फर्स्ट नेशन इन द वर्ल्ड टू रीच द मार्स ऑर्बिट ऑन इट्स फर्स्ट अटेम्प्ट। इंडिया इज द फर्स्ट एशियन नेशन एंड द फोर्थ स्पेस एजेंसी टू रीच मार्स। जो नए बैंक नोट्स हैं उनके अलग अलग डिनोमिनेशन के फीचर्स लगभग सेम हैं, लेकिन डिफरेंस आता है उनके कलर, डायमेंशन, आइडेंटिफिकेशन मार्क और मोटिफ में। 5 एंगुलर ब्लीड लाइंस ऑन दी लेफ्ट एंड राइट साइड और सर्कल विथ माइक्रो टेक्स्ट रुपीज 500 एंड द मोटिफ ऑफ रेड फोर्ट विथ एन इंडियन फ्लैग। Red Fort was declared as UNESCO's World Heritage Site in the year 2007. 200 रुपए के नोट में 4 angular bleed lines with 2 circles in between the lines and H mark with micro text. Motif of Sanchi Stoop, which is around 50 kilometers from Bhopal in Madhya Pradesh. It was constructed by Samrat Ashok and it was also tagged as World Heritage Site in the year 1989.
₹100 के नोट में यू कैन सी फोर एंगुलर ब्लीड लाइंस और ट्रायंगुलर आइडेंटिफिकेशन मार्क विथ माइक्रो टेक्स्ट एंड द मोटिफ ऑफ रानी की वाव विच इज क्वींस स्टेपवेल लोकेटेड इन पाटन गुजरात. It was constructed by the queen Udayamati, which was in the memory of her husband King Bhima. Purane 100 rupees ke note mein, which is also valid, you can see the motif of mountain Kanchenjunga, which is the third highest mountain in the world. 50-20-10 इन डिनोमिनेशंस में लैटेंट इमेज नहीं होता है और इसके अलावा जो सिक्योरिटी थ्रेड है इट इज सिल्वर इन कलर. 50 रुपीस के नोट में जो मोटिफ है इट इज ऑफ स्टोन चैरियट ऑफ हम्पी. इट इज इन कर्नाटका एंड इट वॉज बिल्ट बाय द किंग कृष्णदेव राय ऑफ विजयनगर एम्पायर एंड इट वॉज ऑल्सो डिक्लेयर्ड एज वर्ल्ड हेरिटेज साइट इन द ईयर 1986. पुराने 50 रुपए के नोट में यू कैन सी द मोटिफ ऑफ सांसद भवन. ₹20 के नोट में यू कैन सी द मोटिफ ऑफ इलोरा केव्स विच इज लोकेटेड इन औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र. ये भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट में लिस्टेड है. पुराने 20 रुपए के नोट में यू कैन सी द मोटिफ ऑफ एन आइलैंड विद अ लाइट हाउस. व्हाट यू सी ऑन द फार एंड इज द कोरल आइलैंड इन अंडमान निकोबार. दिस कैन बी विटनेस्ड व्हेन यू आर ऑन द वे टू माउंट हैरियट. ₹10 के नोट में जो मोटिफ है वो है सन टेम्पल कोणार्क जो कि उड़ीसा में आता है और ये भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट में लिस्टेड है सिंस द ईयर 1984. ₹5 के नोट में यू कैन सी अ फार्मर प्लगिंग द फील्ड जो शो करता है इम्पोर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर इन आर कंट्रीज इकोनॉमी. ₹2 के नोट में जो मोटिफ है ये है इंडियाज फर्स्ट सैटेलाइट आर्यभट्ट. ₹1 नोट इज प्रिंटेड बाय मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस अनलाइक द अदर डिनोमिनेशन नोट्स विच इज प्रिंटेड बाय द आरबीआई. द मोटिफ ऑफ ऑयल एक्सप्लोरेशन साइट कैन बी सीन. Well, now you know the insight of all the denomination of banknotes. So, thank you so much for watching and please like, share and subscribe to my channel.